एल्युमिनियम हल्का होने के साथ साथ बहुत ही मजबूत होता है, इसीलिए एल्युमिनियम का ही जहाज बनाया जाता है। जहाज की मजबूती आप आइडिया लगाइए, पानी टंकी जो आपके घर पे होता है ना, आपके घर पे पानी टंकी होता है, गंगा सिंटेक्स कंपनी दुनिया भर की आते हैं, 1000 लीटर का होता है एक इंडिविजुअल। अब जैसे हम लोग की ये बिल्डिंग कमर्शियल है तो 5000 लीटर का, घर में तो परिवार के लोग होते हैं, 1000 लीटर बहुत है उसके लिए। जहाज होता है ना, जहाज, तो जहाज का जो ये तो फ्यूजलार्ज हो गया, हम लोग जिसमें बैठते हैं उसको क्या कहते हैं, फ्यूजलार्ज। और ये विंग्स हो गया, विंग्स होता है ना, विंग्स, इसमें फ्यूल भरा होता है। 5000 लीटर इधर, 5000 लीटर इधर, फिर भी ये ससुरा टूटता नहीं है। तो जो उतना लेके उड़ जाता है फिर भी नहीं टूटता है ये। 5-5000 लीटर इधर। इसके अलावा जो बड़का एगो इंजन लगा रहता है, इसी पे लटका रहता है इंजन वहां इधर, और एक तो इंजन इधर। सोचिए एल्युमिनियम कितना पावरफुल होता है।